जय हिंद बच्चों। आज हम 10वां चैप्टर का पोएम माई लैंड देखेंगे। सबसे पहले प्रोनाउंसिएशन देखते हैं। माई लैंड, ए वार्मर। टू फ्रेंड हैव डिफरेंट थॉट्स अबाउट देयर कंट्री। वन वांट्स टू सर्व हर मदरलैंड आफ्टर completing her studies. The other wants to leave the country and settle in another country and work there. Who, in your opinion, is better? Give reason for your opinion. Sea is rich and rare land. Oh, sea is fresh and fair land. Sea is dear and rare land. This native land of mine. No man than here are brave. Her woman's hearts never waver. I had freely died to save her and think my lot divine. Sea is not a dull or cold land. No, sea warms and bold land. O sea, true and old land, this native land of mine. Could beauty ever guard her, and virtue still reward her? No foe would cross her border, no friends within it pine. Oh, O sea is fresh and fair land. O sea is rare and true land. Yes, sea is rare and fair land. This native land of mine. आइए अब इस कविता का हम लोग विस्तार से हिंदी में अर्थ समझते हैं। माई लैंड अर्थात मेरा देश एक देशभक्तिपूर्ण कविता है। प्रस्तुत कविता प्रसिद्ध अंग्रेजी कवि टॉमस डेविड के द्वारा लिखा गया है। इस कविता में अपने देश का गुणगान करते हुए कवि कहता है, सी इज रिच एंड रेयर लैंड, ओ सी इज फ्रेश एंड फेयर लैंड, सी इज डियर एंड रेयर लैंड, दिस नेटिव लैंड ऑफ माइन। रिच मतलब होता है धनी और रेयर मतलब होता है दुर्लभ। सी इज रिच एंड रेयर लैंड कहने का मतलब है कि हमारा जो देश है, हमारी जो मातृभूमि है वह धनी है, और रेयर लैंड मतलब दुर्लभ है। ओ सी इज फ्रेश एंड फेयर लैंड। फ्रेश का मतलब होता है ताजा और फेयर का मतलब होता है सुंदर। तो यह क्या है, बिल्कुल ताजा और क्या है, सुंदर सुंदर धरती है ना। सी इज ए डियर एंड रेयर लैंड, दिस नेटिव लैंड ऑफ माइन। नेटिव का मतलब होता है जहां हमारा जन्म होता है उसको नेटिव बोलते हैं। तो कहने का मतलब है सी इज डियर एंड यानी ये काफी प्यारा और दुर्लभ देश है ना। आगे कवि कहते हैं, नो मैन देन हियर्स आर ब्रेवर, हियर वोमेन्स हार्ट्स नेवर वेयर, I had freely died to save her and think my lot divine. No man then hears are braver. Braver मतलब होता है बहादुर। तो कोई भी व्यक्ति, दुनिया का कोई भी व्यक्ति यहाँ के लोगों इतना बहादुर नहीं है। और हर वोमेन्स हार्ट्स नेवर वेवर। वेवर का मतलब होता है संकोच, और यानी कि यहाँ के की जो महिलाएं हैं वो काफी शर्मिली होती है। आई हैड फ्रीली डाई टू सेव हर, और हम जो है अपनी मातृभूमि के सुरक्षा के लिए बिल्कुल खुशी खुशी अपनी जान दे सकते हैं। एंड थिंक माई लॉट डिवाइन, और डिवाइन का मतलब होता है दैविक है ना।
तो कहने का मतलब है एंड थिंक माय लॉर्ड डिवाइन, और ऐसा करके हम अपने आप को बिल्कुल क्या समझेंगे, पवित्र समझेंगे। Sea is not a dull or cold land. No sea is warm and bald land. O sea is a true and all land, this native land of mine. तो डल मतलब होता है सुस्त, है ना। तो एंड और कॉल्ड मतलब होता है ठंडा, मतलब यहाँ पर बहुत ज़्यादा ना तो ठंड होता है और ना तो मतलब ये यह हमारा ज़मीन जो है ना ही उतना ज़्यादा सुस्त है। नो सी वार्म एंड बॉल्ड एंड, और यह ना बहुत ज़्यादा गर्म है और ना ही यहाँ पर बोल्ड का मतलब होता है साहसी, है ना। तो सीज वार्म एंड बॉन्ड लैंड, मतलब यह क्या है, काफी बोल्ड साहसी साहसी लोगों की धरती है, और यह काफी मतलब गर्मजोशी जिन लोगों में भरा होता है उन लोगों का देश है। वो सीज ट्रू एंड ऑल लैंड, वास्तव में यह क्या है, बिल्कुल सच्चे लोगों का देश है। दिस नेटिव लैंड ऑफ माइंड, और ऐसा ही मातृभूमि है हमारा। आगे पोएट कहते हैं, कुड ब्यूटी इवर गॉड हेयर, यानी इसकी सुंदरता जो है इसी प्रकार बनी रहे, एंड वर्च्यू स्टिल रिवॉर्ड हेयर, और इसके सद्गुणों का इसे हमेशा इनाम मिलता रहे। नो फो वुड क्रॉस हर बॉर्डर, और कोई फो मतलब शत्रु होता है, तो कोई भी शत्रु इसकी सीमा को पार न कर सके। नो फ्रेंड विद इन एट पाइन, और कोई भी इसका मित्र उदास नहीं रहे। ओ सीज फ्रेश एंड फेयर लैंड, यह क्या है, यह एक ताजगीपूर्ण और सुंदर भूमि है। ओ सीज रेयर एंड ट्रू लैंड, ओ यह एक दुर्लभ और सच्ची भूमि है। यह सीज रेयर एंड फेयर लैंड, हाँ यह एक वास्तव में दुर्लभ और सुंदर भूमि है। दिस नेटिव लैंड ऑफ माइन, और ऐसी ऐसा ही मातृभूमि है हमारा। तो इस प्रकार से कवि इस कविता के माध्यम से अपने मातृभूमि के सुंदरता, खूबसूरती और विभिन्न प्रकार के चारित्रिक गुणों का वर्णन करता है। इससे संबंधित प्रश्न उत्तर के लिए आप अगले वीडियो का इंतजार करें।